चिरोठा कासमर्द नाम से जानने वाला ये सामने दिख रहा जो पौधा है, इस पौधे की विशेषता है कि कासमर्द इस पौधे को नाम दिया है। इस नामानुसार ये खांसी की दवा है। यदि किसी को खांसी हो रही हो तो इसके बीज निकाल लीजिए और भस्म पद्धति द्वारा भस्म बनाइए, या वो पद्धति से ना बना पाए तो तवे पर सेक कर राख बना लीजिए और आधा ग्राम राख को शहद में मिलाकर चाट लीजिए तो खांसी में राहत मिलेगी।